अगर आप भी वॉइस ओवर्स के लिए किसी पे डिपेंड करते हैं तो ये AI टूल आपकी वो डिपेंडेंसी खत्म कर देगा। दिस इज डे 3 ऑफ 30 days 30 फ्री AI टूल्स इन 30 सेकेंड्स। आपको एक वीडियो के लिए वॉइस ओवर चाहिए, फ्रीलांसर ढूंढो, स्क्रिप्ट भेजो, वेट करो, 2 दिन बर्बाद। 11 Labs दुनिया का सबसे रियलिस्टिक AI वॉइस जनरेटर, आपकी आवाज़, आपका स्क्रिप्ट, वो भी कुछ मिनटों में। टेक्स्ट प्रेस करिए, वॉइस चूज करिए, मेल, फीमेल, एक्सेंट और एक क्लिक में स्टूडियो क्वालिटी ऑडियो रेडी है, इंग्लिश और हिंदी दोनों में। प्रोफेशनल वॉइस ओवर बिना किसी फ्रीलांसर के, बस कुछ मिनटों में। आवाज़ हायर करने का ज़माना गया, अब आप आवाज़ खुद जनरेट कीजिए। कमेंट 11 Labs एंड आई विल सेंड यू द लिंक।